भाषा मिले। हाय सांग मैंने आप देखिपे एवं आम चाउलभजा पहुँच सारीचु। आप देखिपे केते सुंदर सिनरी जाक अच्छी। आउ जो आम आसिलु बारिपदार आमको एक्चुअली 33 किलोमीटर लगिला। पहुँच सारा पर आम ये पार्किंग कलु, छोट पार्किंग स्पेस अच्छे से गाड़ी सब रखिलु। एवं आम आग को जाऊँ आउटे आम से जो प्रॉपर पानीटा पड़ू से पहुँचबू। लक्ष्य स्थल पहुँची पार ना आम जाऊँ चाउल भजा बाकी आम लक्ष्य स्थल पहुँची ना आमको लगुच आम मिशन इम्पॉसिबल हो भाई अवस्था बहुत सीरियस या को देखो फुल एंजॉय कर खराब अब कहूँ मुझे अनुसरणधारी गिरिधारी आम जो गाड़ी पार्किंग करूँ से वाटरफॉल को 1.8 किलोमीटर खंडे हम मीन्स एवं आम चलीचु आगे चलबार अच्छे आमको पथर उपर नदी मझी मझे आम चलीचु गलापर से पहुँचू। लोक मैंने केत जन फेरुंच आम पचारि पचारि जाऊँ। एक्चुअली यहाँ फैमिली सहित आसले टी प्रॉब्लम अच्छे आ एबे आमे पहुँच सारीचु। आपने देखिपे केते ऊपर पानी पड़ुची प्राय 300 मीटर खंडे हम ता ऊपर पानी पड़ुची। आटा वन ऑफ द हाईएस्ट प्लेस इन द ओडिशा। आप जिते ओडिशा जगह सब जाइए देखिए ता भर यहाँ गोटे बहुत सुंदर जगटा प्राकृतिक परिवेश परिपूर्ण होकर अच्छी। विभिन्न प्रकार जीवजंतु अच्छा से यार सौंदर्य आउ टे बढ़े दौरान। आसतु के आसतु बहुत भल लगे आपको पिकनिक स्पॉटा खाइबे पीबे रंधाबढ़ा करेंगे आठ गाधे पारे आ भल फटो फटो काढ़ी पारे सब बढ़िया एंजॉय करके जापरिए। आम तो केत जन सांग सहित मिसिक आसीचु एवं आम एंजॉय करूँ फटो काढ़ू देखा गाधेबा कि नहीं जदि संभव है आम गाधेबू ना सेमती पलैबू आउ जहाँ भी हम आपको ये वीडियो देखी एवं आप वीडियो सहित बनिक रहतु। चलते एंजॉय करवा। सांग मैंने एवं आम फेरुचु बहुत बुलाबुली हो गला। आप देखिपे केमी रास्ता पूरा पत्थर परिपूर्ण होकर अच्छी चलिया भारी कष्ट लगुच किंतु चलवाटा भारी मजा आ सजेस्ट करी आप आसतु आ बुलाबुली कर जातु गोटे एडवेंचर लाइफ टा एक्सपीरियंस करके जातु गोटे लगे आप कड़े जाइए निहाती लगे आठू कि बाट पा पड़ो आमको शूज सब खोलिया पड़ो देखिकी चलने को पड़ो पाद फाद जमी खसी न जाए आउ से सब लक्ष्य करके चलने पड़ो। जूता तो भैया बना वीडियो वीडियो iya oh